नमस्कार, मैं किरण देवी आपका हमारे चैनल योग मुद्रा में स्वागत करती हूँ। आज हम बात करेंगे जलोदर नाशक मुद्रा के बारे में। यदि हमारे शरीर में अधिक मात्रा में जल तत्व बढ़ जाए तो निरंतर जलोदर नाशक मुद्रा करती है। तो आइए जानते हैं जलोदर मुद्रा को करने की विधि। कनिष्ठ उंगली को मोड़कर अंगूठे की जड़ में लगाकर अंगूठे को से दबाएं और बाकी तीनों उंगलियां सीधी रखें तो ये होगी हमारी जलोदर नाशक मुद्रा। अब हम जानेंगे जलोदर नाशक मुद्रा के लाभ और प्रभाव। जब हमारे शरीर में पानी अधिक हो जाता है तो जलोदर यानी कि ड्रॉपसी नामक बीमारी हो जाती है। उस बीमारी का इलाज यह मुद्रा करती है। जब फेफड़ों में पानी भर जाता है, हाथ पैरों में कहीं भी पानी भर जाता है, शरीर में सूजन आ जाती है, तो इस मुद्रा को लगाने से शरीर से पानी बाहर आ जाता है। नज़ले जुखाम में जब नाक से पानी बह रहा हो, आँखों से पानी बह रहा हो, साइनस के रोग हो जाएं, फेफड़ों में बलगम भर जाए तो इस मुद्रा को 10 मिनट लगाने से ही आपको आराम मिलेगा। सफ़र करते वक्त कई बार पैर सूज जाते हैं तो इस मुद्रा को लगाएं। यदि पैरों में हाथी पाँव हो जाए यानी कि पैर सूजकर हाथी की भांति बड़े हो जाएं तो इस मुद्रा का प्रयोग करना चाहिए। इस मुद्रा को आप किसी भी पोजीशन में हो लगा सकते हैं, चलते फिरते, लेटते, बैठकर। इस मुद्रा का अभ्यास 45 मिनट तक कर सकते हैं। 15-15 मिनट दिन में 3 बार इस मुद्रा को लगा सकते हैं। उम्मीद है कि आपको जलोदर नाशक मुद्रा के बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी। यदि वीडियो अच्छी लगे तो आगे शेयर कर देना। धन्यवाद।